ये आपका ट्रिपल मीटर, ठीक है। ये गियर भी शो हो रहे हैं, ठीक है। और ये जो आपने ब्रेक पाँव में करवाई वो साथ ही इसके किक आ गई, टूल बॉक्स आ गया और ये गियर हाथ में आ गए। ये जो आप कह रहे थे कि ड्राइविंग सीट के साथ फोम लगना चाहिए, दोनों साइडों पे वो लग गया, ठीक है। और ये बैठने के लिए खिड़की पे पीछे भी दरवाजे लग गए। ये बाइक आपका रेडी है। अस्सलामुअलैकुम, मैं मोहम्मद नुमान सदीक ऑटोज़ लाहौर से। आज की हमारी वीडियो बनाने का पर्पस ये है कि कुछ भाई बोलते हैं कि यार नुमान भाई हमें आप गाड़ी की वीडियो बहुत अच्छे तरीके से गाइड करके बताते हैं, समझाते हैं, ऊपर से लेके A to Z गाड़ी की आप हमें डिटेल देते हैं। तो आप हमें ना गाड़ी की ड्राइव भी करके चेक करवाया करें कि यार किस तरह गाड़ी ड्राइविंग करते हैं, चलती किस तरह, उसकी रोड ग्रिप किस तरह की है। आज हम आपको उन दोस्तों के लिए आसानी बांटते हुए एक स्पेशल वीडियो हमने बनाई है जिसमें कस्टमर को मुकम्मल बताएंगे कि गाड़ी ड्राइव होती किस तरह। ये हमारा बाइक जो कि कस्टमर ने अपने ऑर्डर के ऊपर अपनी मुताबिक पीस तैयार करवाया है। ये हमारा बाइक तैयार हुआ है कोटली के लिए। ये हमारे फरहान भाई हैं जिन्होंने कोटली से हमें ऑर्डर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह ना उन्होंने मुझे देखा है और ना मैंने उनको देखा है। अल्हम्दुलिल्लाह ये ऑर्डर हमारा ट्रस्ट के ऊपर ही बुक हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। कुछ दोस्तों को, भाइयों को ट्रस्ट इशू था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस चीज़ को ऑब्ज़र्व कर रहा हूँ कि अब सदीक ऑटोज़ लाहौर के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से भाइयों का, दोस्तों का और मेरी बहनों का इतना ट्रस्ट हो चुका है कि वो हमसे रब्ता करते हैं और ऑनलाइन पेमेंट लगवा के हमसे अपना प्रोडक्ट, अपना ऑर्डर वसूल कर लेते हैं। चलते हैं हम अपने प्रोडक्ट की रोड ग्रिप की तरफ, इसकी राइड की तरफ, जिस पे हम आपको, सब दोस्तों को ये चीज़ दिखा सकें, एक आसानी बांट सकें कि ये प्रोडक्ट चलती किस तरह है और इसकी रोड ग्रिप बहुत अच्छी है और किस तरह अच्छी है ये आपको ड्राइव हम करके चेक करवाते हैं। जी ये थी हमारी टेस्ट ड्राइव की राइड, जो कि आप देख सकते हैं कि बाइक किस कदर स्पीड के साथ चल रही है। इसके इंजन की पावर क्या है, 100 सीसी इसका इंजन है, शाफट सिस्टम है और इसकी पावर देखें आप किस कदर है कि ये कम से कम भाई जो ड्राइव कर रहा है ये 60 जोन सा इसकी अरेंज में ड्राइव कर रहा है। कम से कम उसकी 55-60 की अरेंज में स्पीड थी। आप उसकी स्पीड, उसका साउंड भी चेक कर सकते। आपको इस चीज़ का अंदाज़ा हो जाना चाहिए व्यूवर्स कि ये बाइक किस कदर मजबूत है। आप इसको जितना मर्जी लॉन्ग रूट के ऊपर भी डाल सकते हैं। बेशक आप इसको 200 किलोमीटर जोन से पर ड्राइव भी करें, इस बाइक को कोई इशू नहीं है, क्योंकि ये चेन सिस्टम नहीं है, ये शाफ्ट सिस्टम है। ये लॉन्ग टाइम जोन से यूज़ होती है। हमारी नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन अफराद तक ये वीडियो जा सके जो इस चीज़ के मोहताज हैं। बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत का, आपकी चाहत का। अपना ख्याल रखें। जी साइनिंग ऑफ दी, अल्लाह हाफिज़।